गुड मॉर्निंग जी साढ़े ने जयराम जी की मॉर्निंग तरना रही आफ्टरनून शुरू होगी 12 तो ऊपर का टाइम हो गया। तो करते हैं अपने नए ब्लॉग की शुरुआत। स्वागत है आप सबका हमारे नए ब्लॉग में। और आज ब्लॉग की शुरुआत मैंने करी है जब बुनू आ लिया है इधर आ रहे, क्योंकि क्यों सो रही थी और अकेली का मेरा मन ही नहीं किया ब्लॉग की शुरुआत करने का। मैंने सोचा मेरा बेटा जब आ जाएगा ना, मेरा लाडू बेटा, तब शुरू करेंगे। तो बोल दो भाई नमस्ते सबको। नमस्ते सभी को। राम राम। राम राम। और मैंने लगा दिया मशीन। अब वैसे तो सारा काम हो गया, बस इसको खाना खिला के कपड़े वॉश करूंगी। ये इसका आई कार्ड है टिंडू का, रखो इसको, फट जाएगा ये, रखो। तो ने वहाँ कपड़े ये कुछ तो निकाल दिए, कुछ इसमें लाग रहे हैं तो घूमने जर्सी वर्सी पाछे गेरूंगी बाद में लास्ट में कभी कोई दुख जावा इतना वहाँ सोगा है मतलब उसके पीछे तो कुछ करन नहीं देगी मैडम। दो बज गए। क्या क्यों देखो क्यों। अच्छा बेटा मेरा सारे कपड़े वॉश करा दिए क्यों नहीं आराम से। अब परेशान करेगी, अब ले लो मेरे को। हाँ ले रही हूँ। ये बनाऊंगी रोटी। यहाँ तक घनी बार होगी लगता है कि चक्रा में। ओ नेनू ये छुटकू, पहले आप ऐसे कहते थे ने, अब बोलना छुटकू, ऐसे बोलो मम्मा ने क्या बोलता था ने। ये छुटकू मंकू बन जाओ, मंकू देखो ऐसे। ओए नाराज हो गया, आजा तो आजा। ये देखो क्यों घुस गई भुनू के मछली बाजार में। देखो क्यों भैया का टॉय ले लिया। इसको भी मुंह में रखने के लिए चाहिए कुछ, ये दांत आ रही हैं इसके। इधर हो भुनू, इस साइड आजा, खेलेंगे अब दोनों। खाना है और हाँ। बना लूं? ठीक है। छोटे से और बिस्किट दे दो। नहीं बिस्किट नहीं मिलेंगे बेटा, रोटी खानी है। ना अच्छी है मेरी मम्मा। हाँ मम्मा अच्छी है लेकिन बिस्किट नहीं मिलेंगे। आप भी मेरे अच्छे बच्चे हो ना, है ना मम्मा का। ना बेटी फिर वीडियो कैसे बनाऊंगी मैं। ये छुटकू इसको माउथ से निकालो। नो बेटू, आज मैंने झाड़ू पोछा किया ना, झाड़ू निकाली तब मैंने ये बेड उधर करके एक गाड़ी निकाले थे और इसमें डाले थे टोकरी में। आप क्या गंदे बच्चे हो, अच्छे काम किया करो शानी। देखियो कितनी प्यारी लग रही, देखो मेरा बेटू, देखिए इतना प्यारा बेटू है किसी का। मेरे को बिस्किट प्लीज देख बेटा, वो सुबह दे दिए थे, वो बार बार बिस्किट नहीं होते, ठीक है दे दो। नहीं खाना खिला दिया था, फिर से खाना खिला दूंगी। नहीं खांसी देख कितनी गंदे वाली हो रही है बिल्कुल। कौन से वाली खांसी है ये, कौन से वाली? कुत्ते की। बुनू को हो गई है कुत्ते वाली खांसी। अब क्या करे भाई, बुनू को तो खांसी हो गई। गुस्से में नहीं बेटा, प्यार से बोलो इसको, बोलो ले लो छुटकू। हाँ ऐसे। अब बैठ जाओ, पाटड़ी पे बैठ जाओ अपनी पे, चलो। नहीं इसको बैठना ही नहीं है, इसको ऐसे ही बकवास करनी है बस। छुटकू ऐसे नहीं करना राजा। अभी रोटी खिलाऊंगी फिर बेटी को। अभी मम्मा खाना बना रही है ना, अभी खाना खिलाऊंगी, ठीक है। हाँ जी उठा के दे दे राजा, तो अच्छा बच्चा ना मेरा, उठा के दे। कोई बात नहीं बेटा, छोटी बच्ची है उसको इतना पता नहीं है ना, इसीलिए दे दे उठा के। देख लेनी कमी, सीख ले इससे कुछ, कितना अच्छा भैया है टिंडो जी। ये मेरे को भी मांगते हैं। जब इसके लिए कोई तो बना देता हूँ तो फिर भी मेरे को मारती है। अच्छा बहुत शैतान हो गई छुटकू। दे दे बेटा, दे दे उठा के दे दे। परेशान होता हूँ। परेशान होते हो छुटकू, क्यों परेशान कर रही है भैया को?
कोई बात नहीं बेटा, कोई बात नहीं। अब क्या चाहिए? नहीं बताओ तो अब क्या चाहिए? हाँ, मतलब ये खेल मिल गया ना तेरे को बार बार गिराने का कि भैया उठा के देंगे, है ना? क्या तो मेरे को अपने मार करके बार-बार अभी देवगी मत, पड़ी रहने दे ऐसे ही। जब नहीं मिलेगा ना तब पता चलेगा उसको। अब आपको हेडेक नहीं है? लाभ नहीं है। ठीक है। निकम्मा। तो जी टाइम हो गया शाम का और धूप थोड़ी सी रह रही है, बस जाता ही दिखा ही तो सूरज। तो ये उतार लें कपड़े वपड़े अपने बाहर था, सूख साख लिए जितने सूखने थे। और क्या बताऊँ थी, ये बना बताऊँ बस इंट दूँगी। हमारे घर में एक खुशी आने वाली है जो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी, लेकिन सही टाइम आने पे, अभी नहीं। सस्पेंस है। तो टाइम आएगा जब शेयर करूँगी ज़रूर आप लोगों के साथ। और वीडियो को पूरा देख लिया करो, भला होगा थारा भी मेरा भी दोनों का। और क्या कौन थी मैं बड़का ने ठा दूँ हूँ, कई देर के ला करें सोना ना, तो फिर रात लगे पड़ेंगे। तो टाइम हो गया है शाम के, रात के 7:15 का। हमारी आगे रसोई में काम धाम दौड़। पापा पास खेल रहे हैं और पिछले 1-1.5 घंटे तक मैं बैठी हूँ, चाय बनाई है जब तक बत्ते फोड़ने लग रही थी। तो ये देखूंगी, पहले तो करूँगी बर्तन वॉश क्योंकि बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। उसके बाद खाने दाने का देखूंगी, एक बार दूध गर्म होना रख दूँ, उसके बाद और काम करूँगी। एक यो देखो दुनिया बाल सुखाने थी यूज करा हमने क्यों मंगा रखा है, यूज दिखाऊंगी। मेरा नहीं वो पानी का सामान जो ना तो पानी इस साइड आ जाए थोड़ा थोड़ा, तो इस ऐसे में बीत जाए कपड़े, तो उस खातर मंगा रखे सुखाने थी। ये कर लो फटाफट सब्जी की तैयारी, जब तक रुक रही नहीं तो मैंने कम में ना तो फिर तो जी आटा लगा लिया, साथ के साथ बर्तन भी दर दिए कौन जचा दिए। और सब्जी देखो यह बनाई है, और देख कर न बताइयो क्या की सब्जी है। जो भी वीडियो ने देखा है वो सब्जी की जरूर बताइयो, मैं नहीं बताऊंगी। तो आज की बस वीडियो का यहीं पे करते हैं एंड। अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, और कमेंट करके ज़रूर बताना वीडियो कैसी लग रही है हमारी। और अपना प्यार अपना सपोर्ट चैनल के साथ बनाए रखना। जो भी चैनल पे है वीडियो को देखा करो, और कोई कमी लगे तो कोई बता दिया करो कमेंट करके, थोड़ा और इम्प्रूव करेंगे। तो मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ, नए ब्लॉग के साथ। जब तक के लिए सारा ने टाटा बाय बाय, जय राम जी।